नमस्ते। नमस्ते। मैं सोहनशिव चौहान आपको अपनी एक विचार शेयर करना चाहता हूँ। वो विचार यह है कि अगर आपको ज्वर होता है, बुखार होता है, दस्त लग जाते हैं या डायरिया हो जाता है, सिर दुखता है, तो आप इसको हल्के से न लें। अपने चिकित्सक से तुरंत परामर्श करें। कोरोना की जांच जरूर कराएं। जल्दी अगर आपको पता चलता है तो जल्दी ही उसका उपचार भी हो जाता है और आप जल्दी स्वस्थ होते हैं। आप स्वस्थ रहेंगे तो भारत स्वस्थ रहेगा और हम भी सब प्रसन्न रहेंगे। आशा है आप मेरे निवेदन पर ध्यान देंगे। घर पे रहें, बढ़िया से रहें। धन्यवाद। नमस्ते। जय हिंद।